क्योंकि एक बात हमेशा याद रखिएगा, भगवान ने आपको, आपकी जो आत्मा है ना, ये सबसे बड़ी शक्ति है। ये हर व्यक्ति को समझा देती है कि वो सही कर रहा है कि गलत। एक जो अंदर से आवाज आती है, हर किसी को आती है, हर काम करते हुए, खास करके जब कुछ गलत कर रहे हो, वो एक अंदर से एक अलग ही डर होता है। आत्मा की आवाज होती है गलत है, पर उस पर दुनिया की आवाजें ऊपर आ जाती है। अरे चलता है, आजकल सब करते हैं, अरे क्या फर्क पड़ता है, इतना किसको पता। ये सब संसार की आवाज है, पर जो हल्की सी आवाज होती है गलत है, वो आपकी आत्मा की आवाज होती है। उसको सुनो। ये दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति है। आपको फिर किसी की जरूरत नहीं।